इस एसी ने कस्टमर की रात की नींद उड़ा के रखी है। दरअसल इस एसी को जब भी चालू करते हैं तो 1-2 सेकंड तो सही चलता है, उसके बाद इतनी ज़ोर से आवाज़ करता है और इतनी ज़ोर ज़ोर से वाइब्रेट करता है जैसे मानो नीचे ही गिर जाएगा। एक बार आप ये आवाज़ सुनिए। इसका पूरा कैबिनेट खोल लिए हैं और खोलने के बाद फॉल्ट मिल गया है। बुश की प्लास्टिक टूट गई है। ये पुराना वाला बुश है। इसके अंदर जो काली प्लास्टिक दिख रही है, इसके अंदर एक सॉलिड सफ़ेद सी प्लास्टिक होती है, वो टूट गई है। नए वाले बुश में आपको दिखा देते हैं। ये है नया बुश जो कि अपने साथ लेके आए हैं। इसके अंदर एक सॉलिड सफ़ेद प्लास्टिक दिख रही है, यही उसकी टूट गई है। तो इसको फाइनली लगाते हैं। ब्लोवर का सॉफ्ट साफ़ कर लिए हैं और नया वाला बुश लगा के कस दिए हैं। अभी आपको चालू करके दिखा देते हैं। अभी आवाज़ नहीं आ रही है। 5 मिनट से इसको टर्बो में लगा के रखे हैं, अभी तक आवाज़ नहीं आई है।